मेरी फ्रेंड है, उसको छींक आती है, वो जोन में चली जाती है 1 सेकेंड। वो बहुत ही कॉन्शियस रहती है कि ना पब्लिकली छींक ना निकल जाए मेरी। लेकिन कई बार आप नहीं रोक पाते। तो एक बार हम एक रेस्टोरेंट में बैठे थे, करती मैं कहा क्या हो गया, करी मैं खुल के चीख, फेफड़े फट जाएंगे तेरे। ये आंखों के डेले बाहर आ जाते हैं भाई छींक रोकने से। और वो इसमें भी एम्बैरेस हो गई है, सॉरी, ओह गॉड, ओह फादर, आई हैव सिन्ड। और ये हम लौंडों को छींकते देख लो, हम आदमियों को। हमारी छींक नहीं होती, हमारा परफॉर्मेंस होता है। देखे कभी किसी अंकल को हरिओम माता रानी रक्षा करे।